वेलकम टू इंडियाज लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म अनअकैडमी। अनअकैडमी में आपका सोच क्रैक यूपीएससी सीएससी विद इंडियाज लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म। गेट प्लस सब्सक्रिप्शन एंड एक्सेस अनलिमिटेड क्लासेस लाइव एंड रिकॉर्डेड कोर्सेज फ्रॉम इंडियाज बेस्ट एडुकेटर्स। What you will get, India's best educators, you will get over here. So this is the advantage you can find over here. You can find this advantage over here. Then what you will get? You will get daily live classes. You will get structured courses. You will find live tests and quizzes. Then unlimited access you can find over here. Structured courses, all over the courses to be what? It is a structured. And you can find it out. You can find it out over here. And this is the advantage you will get over here. Then download Unacademy Learning App. What you will get? You will get the access from from this app. You will find over here. You can download Unacademy Learning App. Am I audible? Please let me know. Am I audible? मेरी आवाज आप तक पहुंच पा रही है? Am I audible? Am I audible? मेरी आवाज अब तक पहुंच पा रही है? Could you tell me? Download Unacademy Learning App. This is advantage for you. And about me, this is Dr. S.M. Azad. Did my MA and MPhil research work from JNU. So other advantage you can also find over here. So am I audible? Am I audible? So crack UPSC CSC.
So what you will get, daily live classes you will get over here, live test quizzes you can find over here. Download Unacademy learning app, it is available with you. Download About Me, this is Dr. S.M. Azad, and the top educators will be with you. It is what? Prepared with 100 top educators, Sudarshan Gujar, Murnal Patel, Prakash Kumar, Mudit Gupta, then Roman Saini, Ayush Sanghi, Ashish Malik, and Deepanshu Singh. So comprehensive syllabus you can find over here. Here it is what? 15,000. It is altogether 15,000. +19 courses plus UPSC, CSC, then Polity, Governance and IR, Geography, History, then Current Affairs, and the practice is also available. Strategy Answer Writing is also available with you. So UPSC, CSC, GS subscription you can find over here. It is for 1 month, 9,000 rupees, and for 3 months, what you will get? 3 months, you will get 22,500 rupees. For 6 months, what you will get? 40,500 rupees. For 12 months, what you will get? 49,500. Then 24 months, it is what? 72,000. So this way, you will be the beneficiary part over there. Then what is important that things regarding that? Regarding, you can say the discount, you will get 10%, and use my referral code. It is AZADAZAD, and you will get discount over there. You will get 10% discount over there using my referral code. This is Azad. Then again, UPSC, CV, CSC, iconic course is available with you. For 12 months, it is 69,500 rupees. For 24 months, it is worth 1,07,000 rupees. 36 months, it is worth 1,41,000 rupees. And after getting discount, what you will get? For 12 months, it is 62,550. Then 24 months, it is 96,300. Then 36 months, it is what? 1,26,900, and using after my referral AZADAZAD, what you will get? You will get 10% discount over there. This is the advantage you can find in this course program over here. And again, the optional subscription you can find. So 5,000 rupees it is, then 6 month it is what? 22,500 rupees. 12 month it is 27,500, and 24 month you will get 40,000. And 36 months, just imagine about that, only it is what? Only it is 50,000 rupees. Just imagine how it is, you can say, affordable for you. And after getting test for 10% discount, you will get 4,500. 6 months, you will get 20,250. And 12 months, you will get 24,750. 24 months, you will get 36,000 rupees. And 36 months, what we can get? 45,000 rupees. And after using, the referral code is what? AZADAZAD. Referral code is what? Azad. And you will get 10% discount directly over there. The most competitive game field, UPSC CSC, is with you. Game field is what? UPSC CSC is with you. And only 6 months remaining for UPSC CSC maths program over there. Then 6 months to UPSC CSC to 20,000, 2,100. You can see for the prelims pathway, you can find. Then the top educators are also with you. Then it is what? Expedition 2020-21 6 month batch. Laksh, that is called 6 month batch. It is also available for you. Then Expedition 2020 is also 1 year batch. Then Expedition, the batch is what? For 2 years program. Laksh is also, the second batch is also with you. And iconic prices you can 5 high, coming soon high. So connect with your personal coach. What is important? Connect with your personal coach. Main test series you can find, then the customized study planner you will find, attend study booster session, then be the part of the high intensity workshop, and practice answer writing daily, accelerated preparation with daily content. These are the advantage you can find over here. Then another course are also available with you. Iconic part is that the special classes available for you. The
what we can say, Indian government and politics. This is the sections. This is available for you. So the topic today I am going to discuss about what? The topic is what? Commonwealth Award. The topic is what? It is what? Commonwealth Award, Pune Pact and Government of India Act 1935. आज जिसकी मैं चर्चा करने जा रहा हूं वो क्या है, टॉपिक का नाम क्या है, इट इज वॉट कॉमनल अवार्ड. और कॉमनल अवार्ड में जो खास चीज की बात चर्चा करने जा रहा हूं, इट इज वॉट, इट इज द डिस्कशन इज गोइंग टू बी द पार्ट ऑफ वॉट, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935. इसकी चर्चा मैं आज करूंगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1835 की चर्चा मैं करूंगा. तो द कॉमनल अवार्ड एंड द पूना पैक्ट इज क्वाइट सिग्निफिकेंट टॉपिक ओवर हियर. ये टॉपिक काफी है आपके पॉइंट ऑफ व्यू से भी, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से. This is very, very important topic over there. The Commonwealth Award, this is again a turning point of the Indian National Movement. Indian National Movement का क्या नजर आता है, ये भी एक बहुत ही विशेष turning point के रूप में इसको consider किया गया है. The Commonwealth Award was announced by the British Prime Minister Ramsay MacDonald. And who announced this one, the Commonwealth Award? It was announced by Ramsay MacDonald in August 1932. August 1932 में क्या देखते हैं, कॉमनल अवार्ड की घोषणा कर दी जाती है. किसके द्वारा? रामसे मैकडोनाल्ड द्वारा. एंड दिस वाज येट अनदर एक्सप्रेशन ऑफ द ब्रिटिश पॉलिसी. व्हाट इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट, इसमें खास बात क्या नजर आती है, इट इज द अनदर एक्सप्रेशन ऑफ द ब्रिटिश पॉलिसी. ब्रिटिश पॉलिसी की ये दूसरा एक्सप्रेशन है, पॉलिसी ऑफ डिवाइड एंड रूल. जो कंडीशन क्या नजर आती है, डिवाइड एंड रूल की है. तो दिस इज द सिग्निफिकेंट थिंग यू शुड हैव टू अंडरस्टैंड अबाउट दैट. ब्रिटिश सरकार की ये नीति है और इस कॉमनल अवार्ड की नीति का कंडीशंस क्या नजर आता है, डिवाइड एंड रूल का. और इसकी विशेषता क्या नजर आती है, द मुस्लिम सिख क्रिश्चियन हैड ऑलरेडी बीन रिकॉग्नाइज्ड एज ए माइनॉरिटी. तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या देखते हैं कि क्रिश्चियन की बात की जाए, मुस्लिम की बात की जाए, सिख की बात की जाए, दीज आर ऑलरेडी व्हाट वी कैन से मेड द कंसिडरेट पार्ट ओवर देयर. ये एक रिजर्वेशन के ही माइनॉरिटी कम्युनिटी के बेस पे आते, मुस्लिम हो या सिख्स हो या क्रिश्चियन हो. एंड ऑलरेडी व्हाट वी कैन से रिकॉग्नाइज एज व्हाट वी कैन से द माइनॉरिटी ग्रुप, एक माइनॉरिटी ग्रुप के रूप में सामने चले आते हैं. दिस इज इंपॉर्टेंट पार्ट व्हाट वी नोटिस ओवर हियर. दिस इज इंपॉर्टेंट पार्ट व्हाट वी नोटिस हियर. अनदर इंपॉर्टेंट थिंग, द कॉमनल अवार्ड डिक्लेयर्ड द डिप्रेस्ड क्लास ऑल्सो to be the minorities and what we can say, entitle them to separate electorate. Aur conditions kya nazar aata hai, it has been declared as a part of what, as a part of separate electorate ki baat kahi jati hai. Isme jo sabse important cheez kya nazar aata hai, sabse important cheez kya nazar aata hai, the condition is that quality ki books. So that is significant part. जो एक सबसे important चीज नजर आती है, what is that? The communal award declared for whom? It is declared for what? The people, those who were, you can say, not in this connection and the counterpart was different from that. क्या देखते हैं? The communal award declared the depressed classes also to be the minorities. जो सबसे बड़ी criticality सामने नजर आती है, द डिप्रेस्ड क्लास. एंड द डिप्रेस्ड क्लास का मतलब क्या होता है, दिस इज कंप्लीटली यू कैन से द पीपल ऑफ शेड्यूल कास्ट, इट इज वॉट वी कैन से दैट अनटचेबल्स. इट इज वॉट अनटचेबल्स. सो वॉट वॉज इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट फीट ओवर हियर, एक तरफ क्या देखते हैं, मुस्लिम्स हैं, दूसरी तरफ क्या देखते हैं, सिख्स हैं, तीसरे तरफ क्या देखते हैं, क्रिश्चियंस हैं. दे हैड ऑलरेडी बीन, यू कैन से, categorized under the group of minority. ये already क्या देखा जाता है, minority के category में categorize हो चुके हैं. These all are, you can say, the part of what recognized as a part of what we can say minority. The communal award declared the depressed classes, what is important, the depressed class also to be the minorities and entitled them the separate electorate. और फिर उनको एक अलग से अधिकार दिया जाता है, किस चीज का, separate इलेक्टोरेट का. दिस इज क्वाइट सिग्निफिकेंट थिंग, यू शुड हैव टू कीप इन योर माइंड. तो कंडीशन क्या नजर आता है, इट वॉज द सेग्रीगेशन. इट इज वॉट,
It is bifurcation between what we can say, the Indian between the Indians, like minority was one of the section that was bifurcated already. And another part of that, the different classes was also there. So this is one of the significant part regarding the communal award, which was declared by Ramsay MacDonald in August 1932. So this is quite significant thing you should have to keep in your mind. Another one, the Congress stand. And ab dekhte kya hai, what is technical grammar? This is the period which chased by the, you can say, the eventuals. Okay. Why you delay, Mr. Technical Grammar? Aapko delay kyun hua? You are the very sincere guy over there. So another important thing regarding that, aap yaad karke bhi aaye, padh ke bhi aaye hoge, then you can ask whatever the question you feel you can say pertinent to the topic over here. The Congress stand is that, Congress ka stand kya nazar aata hai? The proposed to a separate electorate, kya na? Now the opposed to the separate electorate ke against Congress hoti hai, and the Congress was not in favor of changing communal award without consent of the minorities. Ab sabse badi baat kya nazar aati hai? What is important, sir? Technical grammar, sir, it is cash. Yes. So what is important thing? Important thing is that without, the Congress was not ready for that. Congress kya hai? Ready nahi thi. Congress ka kehna kya tha? Without the consent of minority. Minority ke bina sahyog ke, without the consent of minority, this should not happen. This should not, you can say, implemented part of that. Thus, while strongly disagreeing with the communal award, the Congress decided neither to accept it or not to reject it. So Congress role was liberal in this connection. Why? Congress wanted that. Agar communal ko award diya gaya hai, agar communal award jo kaha gaya hai, Muslim ko diya gaya hai, Sikh ko diya gaya hai, Christian ko diya gaya hai. Agar is award se ye log satisfy hai, award ka matlab kya hota hai? Ki that is, you can say, provided them for the benefit of that. What is that? A kind of, you can say, advantage provided by them, awarded by them. Iftikhar, good evening, sir. Iftikhar, why you are a bit late in this connection? So if I announce for that this kind of thing, then you should have to be ready for that. If the announcement is made, it means the class is going to be happen, and due to certain circumstances and condition, the possibility is not to conducting classes. There are certain personal and technical reason is also there. So be the part of that and be serious part of that. Now oppose a separate electorate, Congress kya rehti hai? Congress ko ye manti hai ki agar in log, ye log khush hain, to why should I reject the part of them? So that is what Congress wanted to. So other time, do you find notification or not? Because I have already made the complaint to them. Agar dekho koi notification mile ya na mile, but I am giving you a clear cut notification over there before the end of the class over there. So it is a big part of notification. Okay, so nothing to worry about it. Nothing to worry. So what is important thing is that Congress was neither in a supportive way nor in a, what we can say, that rejecting way. Congress was at that condition, felt like that they should have to be normal on this condition. So the Congress decided neither to accept it or not to reject it. In a balanced approach, they should have to keep in the mind. Another important thing, the effort to separate the depressed classes from the rest of the Hindu by treating them a separate political entity was vehemently opposed by all the nationalists. अब समस्या क्या होती, क्रिटिकल पॉइंट क्या होती? वन ऑफ द मेजर इंस्ट्रूमेंट यू शुड हैव, टेक्निकल ग्रामर यू शुड हैव टू ऑल्सो सो नोट इट डाउन टू, वन ऑफ द इंपॉर्टेंट टेक्निकल यू कैन से, और यू कैन से टेक्निकल मेजर टेकन बाय द ब्रिटिश इज व्हाट? डिवाइड एंड रूल. व्हाट इज दैट? डिवाइड एंड रूल. एंड दिस वॉज ओनली यू, दिस वॉज एप्लीकेबल ड्यू टू इंडियाज डाइवर्सिफाइड, you can see that cultural practices over there. So if you talk about the Indian scenario, Indian society was bifurcated into caste. It is what? Caste, then creed, then what we can say, sex, gender,
and so many things part of that. So they wanted to exploit the situation over here. So in the very beginning, what they did, the minority group, what we can, they were segregated. What was the conditions regarding that? क्योंकि कल मैंने सवाल क्या किया था, 1920-22 का आंदोलन और 1930 के बाद का आंदोलन में फर्क क्या नजर आता है? बाइफर्केशन शुरू हो जाता है, माइनॉरिटीज कॉन्शियसनेस बढ़ जाती है उनकी, तभी तो ब्रिटिश सरकार की ये नीति सामने आती है। अब क्या देखा जाता है, व्हाट इज सिग्निफिकेंट पार्ट ऑफ दैट, कि डिप्रेस क्लासेस को भी अलग कर देना। तो आप इमेजिन करो ना, डिप्रेस क्लासेस जो लोग थे वो कौन थे, हिंदू थे ना बाबा, है ना। कंडीशन सिर्फ यही नजर आ रहा था, दे वी आर अनटचेबल्स एट दैट टाइम कंडीशंस के लिए। तो क्या देखा गया, द इंडियन सोसाइटी वॉज यू कैन से स्ट्रक्चर्ड टू, यू कैन से इट शुड बी फ्रैक्चर्ड पार्ट, कह देते हैं फ्रैक्चर्ड हो जाता है कंडीशन, मतलब क्या है, सेग्रीगेशन हो जाता है, हिंदू है, मुस्लिम है, सिख है, क्रिश्चियन है, दूसरी तरफ क्या नजर आते हैं, अनटचेबल्स की बात नजर आती है। तो क्या देखते हैं इस अवार्ड के तहत, क्या चाहता है कि ब्रेक कर देना, द एफर्ट टू द सेपरेट डिप्रेस्ड क्लासेस फ्रॉम द रेस्ट ऑफ द हिंदूज बाय ट्रीटिंग देम ए सेपरेट पॉलिटिकल एंटिटी, और उनको एक सेपरेट अगर पॉलिटिकल एंटिटी दे दोगे तो प्रॉब्लम क्या नजर आएगी, सारे के सारे लोग आपस में बिखर जाएंगे, सारे के सारे लोग आपस में क्या होगा, आपस में कंफ्लिक्ट हो जाएगा, और जो यूनिफाइंग फैक्टर नेशनलिज्म मूवमेंट में चल रहा था, दैट विल बी वो यू कैन से ए ब्रेकिंग पार्ट ओवर देयर। और जो नेशनल मूवमेंट पे जो मोमेंटम था, जो उसकी गति की पकड़ी हुई थी, जो डायनामिक्स पकड़ा हुआ था, वो क्या होगा, वीक हो जाएगा। क्योंकि इंडियन सोसाइटी का जो एक मेजर हिस्सा है, एक मेजर पार्ट है, वो क्या देखते हैं कि एक मेजोरिटी सेक्शन जो है कि नहीं, अलग अलग भागों में बंटना शुरू हुआ, और खास करके पॉलिटिकली, पॉलिटिकली का मतलब है कानूनी रूप से उन्हें कानूनी रूप से क्या देखते हैं, कानूनी रूप से उन्हें रिप्रेजेंटेशन दिया जाए, और कानूनी रूप से अगर रिप्रेजेंटेशन दिया जाता है तो एक बहुत बड़ी समस्या हो जाएगी ना, वो पूरी तरह से विभक्त हो जाएंगे, उनके एस्पिरेशंस बढ़ेंगे, और वो क्या चाहेंगे कि सेपरेट उनका रिप्रेजेंटेशन हो। व्हाट इज सिग्निफिकेंट पार्ट ओवर देयर, जो सबसे सिग्निफिकेंट पार्ट निकल करके आएगा, वो क्या चाहेंगे कि एक सेपरेट इलेक्टोरेट के रूप में, एक सेपरेट रिप्रेजेंटेटिव के रूप में सामने आया जाए। क्योंकि होता क्या है, ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ 1909 मोरले मिंटो रिफॉर्म केम टू एग्जिस्टेंस, केम टू प्रोमिनेंस, एंड व्हाट इज दैट, सेपरेट इलेक्टोरेट रेट फॉर द मुस्लिम। क्या देखा गया है, सबसे पहली बार सेपरेट इलेक्टोरेट किसको दे देते हैं, मुस्लिम को दे देते हैं, मुसलमानों को सेपरेट इलेक्टोरेट मिल जाता है। तो क्या देखते, पहले ही शक्ति को भंग कर दिया गया है, और यहीं से ही कंफ्लिक्ट शुरू हो जाता है। और कहा जाए, द मच्योर फेज ऑफ, यू कैन से दैट सेपरेशन ऑफ इंडिया एंड पाकिस्तान, इट हैज बीन शोड ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ 1909। बिफोर दैट द फॉर्मेशन ऑफ मुस्लिम लीग वॉज वन ऑफ द इंपॉर्टेंट, यू कैन से पोटेंट कॉज ओवर देयर। मुस्लिम लीग की स्थापना एक पहली स्थापना हो जाती, 1911 में हिंदू महासभा की स्थापना हो जाती, ये दो कॉमनल फोर्स चलते हैं, और दोनों में सेंस ऑफ कॉम्पिटेटिवनेस होता है, और कॉमनलिज्म सांप्रदायिकता का मतलब आप जानते हैं, मॉडर्न सेंस ऑफ कम्युनलिज्म में कंडीशंस क्या नजर आता है, एक संप्रदाय दूसरे का हित चाहता है, दूसरा संप्रदाय दूसरे का हित चाहता है, दोनों एक दूसरे का नुकसान चाहता है, तो कंडीशंस क्या होता है, पॉलिटिकल जब उसको कंडीशंस में उसको ढाला जाता है तो दंगा होता है, कम्युनल फैक्टर। सो द कॉन्सेप्ट ऑफ सेपरेट नेशन वॉज सपोर्टेड बाय ब्रिटिश, यस बिकॉज ब्रिटिश वॉन्टेड टू मेक द थिंग्स इन ए गार्डन, and the British wanted to make themselves what we can say on a diving sea. This is the reasons behind that. इस conditions के चीज ये conditions ही नजर आ रहा था, और finally separate कर ही देते हैं वो लोग। Another important factor, Gandhi's response. सबसे important चीज क्या है? This question is the direct question of what we can say communal award and what we can say Pune Pact. ये जो questions है UPSC के direct question पूछे गए हैं. That is the reason why you should have to keep in your mind. So what is that Gandhi response? Gandhi saw the communal award as an attack in Indian unity and nationalism. सबसे important चीज क्या नजर आती है, communal award से सवाल कभी भी आए, concept आप लोग अपने दिमाग में रख लो कि what should be the concept, what, क्योंकि होता क्या है, you can't retain whole the scenario of the situation from the
understanding point of view. But certain core points you should have to keep in your mind so that you can answer the question in a MCQ pattern and you can also answer question for the mains examination. So Gandhi respond. So what I told you earlier on, it was a threat to national unity, unity or nationalism ko threat tha. So Gandhi was not satisfied in the British ki phoot dalo ke, haan phoot dalo aur shashan karo. He thought it was harmful to both Hinduism and to the depressed classes. What is that? It was harmful for whom? Hinduism and the depressed classes, since it provided no answer to the depressed classes, were treated as a separate classes. और डिप्रेस्ड क्लासेस को गांधी जी कभी नहीं एक सेपरेट क्लास के रूप में ट्रीट करते थे. कंडीशंस क्या था? गांधी जी कभी नहीं चाहते थे कि उनको सेपरेट इलेक्टोरेट पड़े. लोगों के अंदर यह विडंबना थी, वो क्या थी कि गांधी नहीं चाहते. गांधी ऐसा नहीं था, क्योंकि गांधी नहीं चाहते थे कि नेशनलिज्म की जो भावना है, जो विकसित हो चुकी है, मच्योर हो चुकी है, एक डायरेक्शन में जा रही है, उसमें किसी भी प्रकार का विभाजन हो, उसको किसी भी प्रकार से कमजोर ना किया जाए. This was one of the important angle and facets over there. Once the depressed class were treated as a separate political entity, the argued that the question of abolishing untouchability would be undermined. अगर सबसे important चीज क्या नजर आती है कि उनको आपने political entity दे दिया, तो सबसे बड़ी समस्या क्या होगी? जो abolition of depressed classes की बात हो रही है untouchability को, कि untouchability को समाप्त किया जाए, untouchability समाप्त नहीं होगा. Technical grammar. This is the most tricky and dynamic thing you should have to keep in your mind. सवाल पूछा जाए कि गांधी क्यों नहीं चाहते थे कि जो जो untouchables हैं उनको separate entity मिले. इसलिए नहीं चाहते थे कि उन्हें समाज के मुख्य धारा में लाना चाहते थे. He wanted to bring out in the main stream of society. Why? The reason were that अगर untouchability को समाप्त नहीं करेंगे तो राष्ट्रीय एकता नहीं होगी, साथ ही साथ उनका उत्थान नहीं होगा. अगर उनको सेपरेट आइडेंटिटी दे गई अनटचेबल को, तो अनटचेबल को तो अधिकार मिल गया, उनको एक अलग ढंग से डील करेगा आदमी, तो मेन स्ट्रीम ऑफ सोसाइटी की समस्या क्या होगी? वो नहीं आ सकते, उनकी एकता कम हो सकती. सो अनटचेबिलिटी वुड बी अंडरमाइंड, व्हाइल सेपरेट इलेक्टोरेट वुड बी इंश्योर्ड टू अनटचेबल रिमेन अनटचेबल इन परपिचुइटी. अनटचेबल फिर से ही अनटचेबल रह जाएंगे. मेरे प्रश्न को समझे या नहीं समझे? यस यस यस, यूनिटी इन नेशन. आप समझे या नहीं समझे? इफ्तखार, माय पॉइंट इज दैट गांधी जी ने क्या किया? अनटचेबिलिटी के इश्यू पे क्या कहा? कि इन्हें सेपरेट पॉलिटिकल आइडेंटिटी अगर दे दी जाएगी तो अस्पृश्यता, जो छुआछूत की समस्या है, वो दूर नहीं होगी, चूंकि उनको तो एक अधिकार मिल गया. And they can go on that line. So this was a critical thing you should have to keep in your mind from the examination point of view. He said that what was required was not protection to so-called interests of the depressed classes, but root and branches of eradication of untouchability. Gandhi ka kehna kya tha? Ke untouchability ko hum jad se samapt karenge. Untouchability ko aage badhane ke liye unhe kanun se protection nahi denge. हम पहले उनसे जड़ से हटाएंगे, उनके बेस से हटाएंगे, कि अनटचेबल की अवस्था समाप्त हो जाए, जैसे अभी वर्तमान समय की स्थिति है. दिस स्ट्रक्चर, दिस बेस वॉज तैयार, दिस बेस वॉज प्रिपेयर्ड ड्यूरिंग द टाइम ऑफ गांधी जी. अभी जो आप देखते हो टचेबल अनटचेबल, ये कॉन्सेप्ट समाप्त हो चुका है. यहां तक कि कोई किसी को अस्पृश्य भी नहीं कर सकता, दैट इज द पॉइंट ओवर देयर. किसी को लंगड़ा लूला नहीं कर सकता, उसके लिए फिजिकली चैलेंज टर्म यूज इस्तेमाल किया गया. तो दिस ऑल थिंग्स इंपॉर्टिनेंट टर्म हैज बीन रिमूव्ड फ्रॉम द कॉन्स्टिट्यूशनल पॉइंट ऑफ व्यू आल्सो. दैट इज इंपॉर्टेंट थिंग. आइडेंटिटी एज अनटचेबल लाइक ब्लैक इन योर, यस, अभी जैसे ब्लैक की अवस्था है ना, तो नेल्सन मंडेला ने क्या किया? इरेडिकेट किया, एपार्टेड के सिस्टम को ही खत्म किया. कहा क्या? कि वो ह्यूमन बीइंग है. आज अमेरिका में भी क्या देखते हैं? ब्लैक जो है कि नहीं, वो बिल्कुल समान है. ये किसको क्रेडिट जाता है? मार्टिन लूथर किंग को. एंड गांधी वॉज वेरी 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 इंटेलिजेंट इन दिस रिगार्ड. गांधी को लोग कहते हैं कि गांधी ऐसे कि नो, नॉट एट ऑल. गांधी चाहते थे कि अनटचेबिलिटी आज जड़ से समाप्त हो जाए. आज वर्तमान समय में अनटचेबिलिटी जड़ से समाप्त हो गई है. आप इमेजिन करो, आपके अगल में बगल में आस में पड़ोस में बहुत सारे अधिकारी, बहुत सारी फैमिली, बहुत सारे परिवार के लोग होंगे. कोई ये नहीं कहता होगा कि छुआछूत करो,
छू अछूत की भावना रखो, हर लोग एक दूसरे के पार्टी में आते हैं जाते। ये एफर्ट किसका है? गांधीयन एफर्ट है। अगर उन्हें पॉलिटिकल राइट दे दिया जाता तो उनको उनको कानून से सुरक्षा दी जाती, समाज से कैसे सुरक्षा मिलती? और जब तक से सामाजिक सुरक्षा नहीं मिलेगी, कानूनी सुरक्षा नहीं मिल सकती है। इज इट क्लियर टू यू? इसलिए सबसे पहले सामाजिक सुरक्षा चाहिए। मैं मॉर्निंग के क्लास में टेक्निकल गेमर मॉर्निंग का क्लास क्यों नहीं ज्वाइन करते हो? मैंने सोशल जस्टिस की बात की थी। What is important thing? Bright burning कब खत्म होगा? कानून बनाने से खत्म होगा क्या? नहीं। It can be reformed by reforming the society itself. इसका सुधार कैसे होगा? जब सोसाइटी का सुधार किया जाए, सोसाइटी में जब रिफॉर्म लाए, yes, that is the part of that. Another important thing is that Gandhi demanded that the depressed class be elected through the joint and possibly wider electorate through universal franchise. Gandhi कहते क्या है? इनका भी चयन, ये भी जो वोट देंगे, यूनिवर्सल फ्रेंचाइजी के आधार पर देंगे, एक सामान्य नागरिक के आधार पर देंगे, न कि एक आरक्षित नागरिक के नाम पर देंगे। दैट इज इंपॉर्टेंट। व्हाइल एक्सप्रेसिंग नो ऑब्जेक्शन टू द डिमांड फॉर द लार्जर नंबर ऑफ व्हाट वी कैन से रिजर्व सीट्स, व्हाट इज दैट, एंड टू प्रेस हिज डिमांड ही वॉन्टेड एन इंडेफिनिट फास्ट ऑन September 20, 1932। और इसके लिए गांधी जी ने क्या किया? इनडेफिनिट पास किया September 20, 1932। नाउ द लीडर ऑफ द वेरियस पर्सुएशन इंक्लूडिंग डॉक्टर बी आर अम्बेडकर, एम सी राजा, मदन मोहन मालवीय टू गॉट टूगेदर टू हैमर आउट टू द कॉम्प्रोमाइज कंटेंट टू द पूना पैक्ट। पूना पैक्ट साइन बाय द बी आर अम्बेडकर ऑन बिहाफ ऑफ द डिप्रेस क्लासेस इन September 1932। पूना पैक्ट डॉक्टर बी आर अम्बेडकर ने किसके ऑन बिहाफ में किया? डिप्रेस क्लास। द पैक्ट अबैंडन्ड सेपरेट इलेक्टोरेट फ्रॉम द डिप्रेस क्लासेस। और क्या नजर आता है इस पैक्ट के तहत? क्या देखा गया? डिप्रेस क्लास के इलेक्टोरेट की जो बात कही जा रही थी उसको समाप्त कर दिया गया। दिस वॉज व्हाट वी कैन से, दिस वॉज मेड एन एंड, दिस वॉज केम टू एन एंड। इसको क्या देखते हैं? इट वॉज केम टू एन एंड। इट वॉज वॉट केम टू एन एंड। पूना पैक्ट के तहत उस चीज को समाप्त किया जाता है। Another significant development over here is that, but the seats reserved for the depressed classes were increased. लेकिन अब क्या देखा जाता है? अब जो number of seats थे depressed classes के लिए 71 से बढ़ा करके 147 की जाती है, और provincial legislature में 18 से बढ़ा कर करके सीट की संख्या को भी और भी ज्यादा बढ़ाई जाती है। अब क्या देखते हैं? The percent of the total central legislature, 18% of the total legislature की बात की जाती। Then another important development has taken. The Pune Pact was accepted by the government as an amendment to the communal award. और सरकार क्या मान लेती है कि जो communal award है, Pune Pact जो है वो क्या है? एक amendment है, उसमें बढ़ोतरी किया गया है। बढ़ोतरी ये किया गया है कि जो representation था 71 का, उसको बढ़ा करके 141 कर दिया गया। लेकिन अंबेडकर ने भी इस चीज को माना और गांधी के बातों को एक्सेप्ट किया कि ठीक है, उस क्लास पर उसको आरक्षण नहीं दिया जाए, लेकिन उसको रिप्रेजेंटेशन जरूर दिया जाए कि आगे की बात करे। लेकिन जो वोट देने का अधिकार था सबों को, एक यूनिवर्सल फ्रेंचाइजी के आधार पर काम करेंगे। द टाइम इन द मॉर्निंग 11 o'clock और 11:30। 11 o'clock मान के चलो, इट विल बी ऑलवेज 11 o'clock। ओके, बिटवीन 11 to 11:30 ये टाइम दिया जाता है। बिटवीन 11 to 11:30 इट विल बी देयर, नथिंग टू वरी। गांधी हरिजन कैंपेन, नाउ द क्वेश्चन अराइजेस अबाउट दैट गांधी एंड हरिजन कैंपेन। कंडीशन क्या होता है गांधी एंड हरिजन कैंपेन? व्हाट इज दिस? हरिजन कैंपेन डिटरमाइंड टू अनडू द डिवाइस इंटेंशन ऑफ द गवर्नमेंट डिवाइड एंड रूल पॉलिसी। और ये जो नीति लागू की गई थी, इसका एकमात्र उद्देश्य क्या था? दिस वॉज अ ब्लंडर पार्ट ऑफ दैट। वॉट इज दैट? वॉट इज इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ दैट? इट वॉज डिवाइड एंड रूल पॉलिसी। क्या थे ब्रिटिश की? हरिजन कैंपेन डिटरमाइंड टू अनडू दिस डिवाइसिव इंटेंशन एंड द गवर्नमेंट डिवाइड एंड रूल पॉलिसी। गांधी गेव अप ऑल अदर प्री ऑक्यूपेशन एंड लॉन्च वार विल्ड कैंपेन अगेंस्ट इंटरचेंजेबिलिटी। गांधी कहते क्या है? अपने सारे ऑब्जेक्टिव, अपने सारे रिस्पॉन्सिबिलिटी, अपने सपने, सारे के सारे प्रायोरिटीज को क्या करते हैं? ही स्टॉप्ड ऑल दोस प्रायोरिटीज। सारे प्रायोरिटीज को क्या करते हैं? स्टॉप करते हैं। और पूरे भारतवर्ष में
आंधी तूफान की तरह कैंपेन शुरू करते हैं, दैट इज कॉल्ड वाइल्ड विलन कैंपेन अगेंस्ट द अनटचेबिलिटी एंड फर्स्ट फ्रॉम यू कैन से जेल एंड आफ्टर हिज रिलीज फ्रॉम द जेल इन 1933 पूरे भारतवर्ष में कैंपेन चलाते हैं अगेंस्ट व्हाट यस यस अन एकेडमी अगेंस्ट व्हाट वी कैन से अगेंस्ट अनटचेबल पूरे भारतवर्ष में गांधी जी जेल में थे तो वहां भी उन्होंने अनशन किया और जेल से बाहर आने के बाद पूरे भारतवर्ष में एक कैंपेन चलाते हैं अगेंस्ट अस्पृश्यता के अगेंस्ट में कैंपेन गांधी चलाते हैं. Another important development, while in jail, he had set up All India Untouchability League. जब जेल में थे गांधी जी ने उन्होंने एक संस्था कायम की उसका नाम था All India Untouchability League, जो कि 1932 में स्थापित किया गया. And he started a weekly. और उन्होंने ये सवाल कई बार यूपीएससी ने सवाल किया. And he started a weekly named Harijan in January 1933. उन्होंने एक वीकली पत्रकारिता भी निकाला एक्सेप्टिंग टू रिजर्व द सीट अमेंडेड बाय द पूना पैक्ट. यस यस सो व्हाट इज इंपॉर्टेंट थिंग इन 1932 एंड हैड स्टार्टेड द वीकली दैट वाज कॉल्ड हरिजन. तो सवाल पूछा है कि हरिजन वीकली कब निकला किसके द्वारा निकला कहां से निकला. जवाब होगा गांधी के द्वारा निकला. निकलने की बात होगी कहां से निकला. मुंबई से भी निकला गुजरात से भी निकला. अनदर इंपॉर्टेंट थिंग रिगार्डिंग गांधी इज दैट टू So Gandhi, he also started his also, you can say, Sabarmati Ashram. And he also that campaign from the Sabarmati Ashram. Is it okay? And that is important thing. After his release from the jail, jail se chutne ke baad Gandhi kya karte hain? He shifted the Satyagrah Ashram in Wardha. And he vowed 1930 not to return to Sabarmati Ashram unless Swaraj is won. Aur Gandhi ne shapat le liya ke जब तक ये समस्या समाप्त नहीं होती है वो साबरमती आश्रम गांधी लौट कर करके नहीं जाएंगे. दिस इज यू कैन से कमिटमेंट ही हैज टेकन ओवर हियर. स्टार्टिंग फ्रॉम द वारदा ही कंडक्टेड हरिजन टूर इन द कंट्री. क्या देखते हैं पूरे के पूरे कंट्री में टूर करते हैं अगेंस्ट हरिजन जो कहते हैं अनटचेबिलिटी के बात करते हैं. गांधी जी वहां पर पहुंच करके इस विडंबना को समाप्त करते हैं कि नो दिस शुड नॉट बी द करेक्ट पार्ट ऑफ दैट In 1933 and 1934, covering 20,000 किलोमीटर. और गांधी ने कितनी लंबी दूरी तय की 2,000 किलोमीटर कलेक्टिंग मनी फॉर हिज न्यूली सेटअप हरिजन सेवक संघ. और गांधी ने एक संस्था की स्थापना की उसका नाम क्या था हरिजन सेवक संघ. जस्ट इमेजिन अबाउट दैट टू. इफ द क्वेश्चन कम्स टू यू दिस इज अ मैटर ऑफ डिबेट ऑल्सो. इफ द मैटर कम्स टू यू रिगार्डिंग दिस वन Who did more for the untouchables, Ambedkar or Gandhi? What should be your answer? What should be your answer? Who did more for the Harijans, Ambedkar or Gandhi? Who? This is my query to you. मैं ये सवाल आपसे पूछ रहा हूं. Gandhi, absolutely fine. Reason? एक्सप्लेन करना रीजन. अंबेडकर फोकस्ड ओनली फॉर द मैक्सिमम फॉर हुम द अनटचेबल्स. गांधी डिड इन ए मल्टीफेसेट वे. गांधी का विचार गांधी की विचारधारा मल्टीफेसेट था. तभी तो 20,000 कहा जा सकता है ना 20,000 किलोमीटर दूरी तय करना आसान काम नहीं होता. इट इज नॉट एन इजी टास्क एट ऑल टू. और पूरे देश में चंदा लेकर के हरिजन सेवक संघ की स्थापना करना और उसका उद्देश्य क्या था अनटचेबिलिटी को समाप्त करो. दैट इज द पार्ट ऑफ दैट. और अंबेडकर का क्या कहना था कि कानून से उनको सुरक्षा करो. तो बोलो पावरफुल कौन है अंबेडकर या गांधी. हु इज पावरफुल पार्ट ऑफ दैट अंबेडकर और गांधी. सपोज यू आर फोर फ्रेंड्स अवेलेबल टू देयर एंड फोर बिलोंग टू द फोर कम्युनिटी हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई. A person who is doing advocating that you could be protected, your rights should be protected by the law. And one person is very much eager to protect your right on the basis of equality. Who is more powerful than? Tell me, who is more powerful than? So Gandhi was more powerful. Gandhi wanted to eradicate. What is that? Untouchability. Untouchability ko jar se samapt karo. Karan? Reason? Reason is that. Because they are in the majority.
they are Hindu and they are also Indian at all. So if this larger majority will not cooperate with us, the possibility of nationalism, the possibility of national movement, and the possibility to banish, we can say that British imperialism. British imperialism को जड़ से उखाड़ तभी फेंका जा सकता है जब आप में दम होगा, ताकत होगी, और आपकी ताकत का बेस क्या होगा? यूनिटी. और ब्रिटिश यही चाहते थे कि डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी से इस चीज को आगे किया जाए. इसीलिए बी आर अंबेडकर को द फादर ऑफ नेशन नहीं कहा जा सकता, बिकॉज हिज लिमिटेड अप्रोच. ही वॉज कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट अनडाउटेबली, ही वॉज ए जीनियस पर्सन अनडाउटेडली, बट द ब्रॉडर स्पेक्ट्रम ही डिड नॉट कंसिडर एज Gandhi has considered over there. Yes, clear the untouchability. और अभी untouchability है. अगर UPSC सवाल पूछे कि untouchability को किसने समाप्त किया, तो सारे लोग टिक मार करके आओगे कि नहीं, B.R. अंबेडकर को. बता दो इस चीज को. लेकिन it was Gandhi who did this act over there, untouchability को समाप्त किया. और आने वाले days में scheduled caste, scheduled tribes जो term है, reservation, that is the protection. What is that? That is the protection of society, and that is the reason why it is continuing again and again. Tina Davi, supposed to be my student at the Vision IAS. What was happened with that too? Condition with that too? Reservation. So reservation provided you protection. It is not the elimination. It is not the removal. It is not the eradication of the ills from the society. Agar society ko sudhar karna hai, कानून से मत उसको प्रोटेक्ट करो, उसे जड़ से समाप्त करो, है ना. उस सोशल लेवल को जड़ से समाप्त करोगे. क्या कारण है? व्हाट आर द रीजंस बिहाइंड दैट? द रेप इज नॉट गोइंग टू बी रेस्ट्रिक्टेड, मोलेस्टेशन इज नॉट गोइंग टू बी रेस्ट्रिक्टेड, सुसाइड इज नॉट गोइंग टू बी रेस्ट्रिक्टेड. व्हाई? यू हैव टू इरेडिकेट द थिंग. जब तक से चीजों को जड़ से नहीं समाप्त करोगे, समस्या का समाधान नहीं हो सकता है, है ना. ट्राई टू अटेंड द क्लास ऑफ द मॉर्निंग, the Indian government and politics class. I think so that you could technical grammar, you could understand the things, whatever the things are going on. He argued political workers to go to the villages. Gandhi कहते क्या हैं? जितने भी political workers हैं कि गांव जाओ and work for the social, economic, political and cultural upliftment of Harijan. So what way the upliftment could be possible? Just imagine about the Gandhi. Gandhi said that how this upliftment, how this possibility of, you can say, eradicating, or you can say that removal of this untouchability is possible. Only it is possible that the work should be maintained by multifaceted way. And he argued to the political workers that go to the villages and talk about the political upliftment, social upliftment, economic upliftment, and what we can say that, that you can say cultural also. जब तक से multifaceted development नहीं होगा, तब तक से कहा जा सकता है untouchability समाप्त नहीं, removal of untouchability is not possible. He argued political workers to go to the village and work for the social, economic, political and cultural upliftment. He undertook two facts on August 16, 1934 to convince the followers of the seriousness of the effort and the importance of the issue. And second thing, these facts created, you can say, consternation in the national strength, throwing many into the emotion and crisis. What Gandhi told that? What Gandhi expressed about that? August 16, 1934. This was the period over. These facts created concentration, और ये facts जो है कि concentration आ जाता है. The nationalist rank throwing many into the emotion crisis, और बहुत सारे लोग जो है कि नहीं emotional crisis में हो जाते हैं. अगर इस विषय वस्तु पर ध्यान नहीं दिया जाएगा तो development नहीं होगा. Another thing, throughout his campaign, Gandhi was attacked by the orthodox and reactionary elements. गांधी जी पूरे के पूरे कैंपेन में, व्हाट इंपॉर्टेंट थिंग वी नोटिस ओवर हियर, इन ऑल द कैंपेन गांधी वाज अटैक्ड बाय ऑर्थोडॉक्स एंड रिएक्शनरी एलिमेंट.
पूरे के पूरे कैंपेन में देखते क्या है, पूरे के पूरे कैंपेन में क्या देखते हैं, गांधी जी वॉज अटैक बाय द ऑर्थोडॉक्स एंड रिएक्शनरी एलिमेंट। जहां भी देखो गांधी किस चीज से अटैक किए जाते हैं, जो ऑर्थोडॉक्स पीपुल हैं, जो रिएक्शनरी हैं, वो इनका विरोध करते हैं। वो कहते क्या है ऑर्थोडॉक्स कि ना ऐसा कैसे हो सकता है, जो अनटचेबल्स है वो अनटचेबल्स ही रहेंगे, उनकी सीमा रेखा तय है, वो एक निश्चित जो है कि नहीं बनाए हुए लोग। और इसीलिए गांधी जी ने हरि जन टर्म इस्तेमाल दिया। हरि का मतलब है भगवान द्वारा बनाए गए व्यक्ति, हरि के जन है, हरि द्वारा निर्मित व्यक्ति, दैट इज कॉल्ड हरिजन। दिस इज ऑर्थोडॉक्स एंड रिएक्शनरी एलिमेंट। दीज एलिमेंट्स डिसरप्टेड हिज मीटिंग, और वो एलिमेंट क्या करते थे, उनकी मीटिंग को भंग करते थे। और एक चीज को ध्यान रख लो, पूरे भारतवर्ष में आजादी के पहले तक दो लोगों को ब्लैक फ्लैग दिखाया गया है, एक साइमन कमीशन को, और दूसरी बार क्या देखते हैं, गांधी जी को। जब गांधी जी का डेमोन्स्ट्रेशन चला था किस चीज के लिए, अनटचेबल को खत्म करने के लिए, समाप्त करने के लिए, द ब्लैक फ्लैग वॉज यू कैन से डेमोन्स्ट्रेटेड हॉस्टेड देयर अगेंस्ट हिम एंड एक्यूज हिम द अटैकिंग द हिंदुइज्म। और गांधी जी को क्या कह दिया गया था कि गांधी जी हिंदुत्व को, हिंदुइज्म पर अटैक कर रहे हैं और हिंदुइज्म को वो खंडित करना चाहते हैं। दिस इज द स्लोगन एट दैट टाइम एंड दिस इज द यू कैन से रिपरकशन और रिएक्शन ऑफ होम द रिएक्शनरी एंड ऑर्थोडॉक्स एलिमेंट ओवर देयर। दे ऑल्सो ऑफर्ड सपोर्ट टू द गवर्नमेंट अगेंस्ट द कांग्रेस एंड द सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। वॉट इज दैट, दे ऑल्सो ऑफर्ड सपोर्ट to the government against the Congress and the civil disobedience movement. What is that? Civil disobedience movement. The government obliged them by defeating the temple entry, you can say, bill in August 1933-34. क्या देखते हैं? Government ने support किया, the British were success in DNRS. What is important thing? Then again a support came to prominence in 1933, temple entry bill, in defeating the temple entry bill. टेम्पल इंट्री बिल जो है कि नहीं, उसको जो है कि नहीं इश्यू नहीं किया, डिफीटिंग यानी टेम्पल इंट्री बिल जो पास दिया गया था कि भाई टेम्पल इंट्री बिल दो कि सारे लोग मंदिर में जाएं, लेकिन ब्रिटिश ने क्या किया, द गवर्नमेंट ओबलाइज देम, गवर्नमेंट ने इस चीज को लागू कर दिया था कि नहीं ठीक है लागू कर दो। ऑर्थोडॉक्स हिंदू ओपिनियन इन बंगाल वॉज अगेंस्ट द एक्सेप्टेंस ऑफ परमानेंट कास्ट हिंदू माइनॉरिटी स्टेटस बाय द पूना पैक्ट। और इसके तहत क्या देखते हैं, पूना पैक्ट के अंतर्गत बंगाल के कुछ सेक्शन ऑफ सोसाइटी इसको मानने से तैयार करती है और कुछ उसको एक्सेप्ट करती है। तो दिस वाज द सिचुएशन एंड सिनेरियो एट दिस कंडीशन एट दिस टाइम। इज इट क्लियर टू यू द सिग्निफिकेंस एंड इंपॉर्टेंस ऑफ दिस पार्ट ओवर देयर। अनदर इंपॉर्टेंट थिंग आई वुड लाइक टू डिस्कस टू यू इन दिस सिनेरियो, द थर्ड, व्हाट इज इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट द थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस। व्हाट इज इंपॉर्टेंट थिंग, थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस एंड इन थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस व्हाट सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट हैज टेकन प्लेस। जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज नजर आती है थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, द थर्ड एंड द लास्ट सेशन ऑफ द असेंबल ऑन 17th November 1932, only 46 delegates attended since most of the main political figures was India were not present. In this round table conference, Gandhi presided over there. Gandhi वहां पर थे. The Labour Party from the I beg a pardon. So what main political figures in India were not present. The Labour Party from the Britain and the Indian National Congress refused to attend this meeting. Participants of Indian states were representative. You can say Akbar Haider Ali Diwan of Hyderabad, Mirza Ismail Diwan of Mysore, V.K. Kangasima Diwan of Ujjain, Jammu Kashmir ke Wajahat Hussain. And what important thing we find over here that Sir Sukhdev Prasad of Udaipur, Jaipur, Jodhpur and so many people of the Kolhapur also attended over there. The representative here what? इंडिया की तरफ से क्या देखते हैं, आगा खान, बी आर अंबेडकर, इन सारे लोग वहां पर जाते हैं, जिसमें सर तेज बहादुर सतपुरु से लेके सारे लोग रहते हैं, ऑल ऑफ देम वेयर देयर। एंड व्हाट इंपॉर्टेंट थिंग इज देयर, फ्रॉम सितंबर 1931 टू अंटिल 1933
under the supervision of the Secretary of State of India, Sir Samuel Hoare proposed reform took to the form of reflecting of Government of India Act. इस चीज में जो चीज निकल के आती है वो क्या नजर आती है, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज नजर के आती है कि इन सारे डेवलपमेंट का भी पर्पस सॉल्व नहीं हो पाता है, और फाइनली वो चीज जो है कि नहीं, वो चीज फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस एंड थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, नथिंग हैज केम टू प्रोमिनेंस ओवर देयर। कोई भी चीजें उस कंडीशंस में निकल कर करके नहीं आती है। फिर एक कंडीशन सामने नजर आता है, वो क्या नजर आता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 केम टू प्रोमिनेंस ओवर हियर। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या देखते हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट वॉज पास बाय द ब्रिटिश पार्लियामेंट इन 19 August 1935। दिस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 इज ऑल्सो नोन एज मिनी कॉन्स्टिट्यूशन। इसे क्या कहा जाता है, छोटा संविधान, भारत का छोटा संविधान, इसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है। और ये एक आधारशिला तैयार होती, दिस हैज क्लियर, दिस हैज मेक आउट द स्ट्रक्चर बेस अबाउट दैट द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, जो भारत का अभी का संविधान है, जिसको हम सभी यूटिलाइज कर रहे हैं, सारी चीजें उसमें निहित है, उसी से भारत की सारी व्यवस्था चल रही है। इसकी सही रचना, इसकी रूपरेखा का डेवलपमेंट कब होता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। तो द मेन प्रोविजन ऑफ द एक्ट वेयर एज फॉलोज, ये भारतीय संविधान की किताब में भी मेंशन किया गया है, हर जगह है, लेकिन योर अंडरस्टैंडिंग शुड बी ऑन ए हिस्टोरिकल प्रोस्पेक्टिव। देखो दो चीज मैं बता दे रहा हूं, टेक्निकल ग्रामर एंड इफ्तिखार एंड हूसोएवर अटेंडिंग द क्लासेस, जो लोग भी क्लास को अटेंड कर रहे हैं उनके लिए एक मैं खास चीज ये बता दूं, द वेरी सिग्निफिकेंट एंड इंपॉर्टेंट पार्ट इज दैट टू द कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट सिंस द पीरियड ऑफ द पिट्स इंडिया एक्ट, पिट्स इंडिया सिंस द टाइम ऑफ पिट्स इंडिया एक्ट to the period of 1935 Government of India Act. So you should have to understand in two perspective, ek historical perspective se padhenge aur ek political polity ke perspective se padhenge. Hamesha yaad rakhna ki aap jab historical perspective se padhenge to political dynamics usme nahi hoga, political domain usme nahi hoga, aur jab political dynamics se aap padhenge तो उसमें हिस्टोरिकल डोमेन नहीं होगा। हमेशा याद रखना, पढ़ते समय वो दोनों एक ही तरीके से आप नहीं पढ़ेंगे, आपका अप्रोच तुरंत बदल जाएगा। ये दिस थिंग यू शुड हैव टू कीप इन योर माइंड। एंड द थिंग आई एम डिस्कसिंग टू यू, इट इज प्योरली हिस्टोरिकल प्रस्पेक्टिव, देन आई एम ऑल्सो आई वुड लाइक टू इनकॉर्पोरेट सर्टेन पॉलिटिकल एलिमेंट ऑल्सो, लेकिन मैं इस दोनों चीजों को लेकर के चल रहा हूं, दोनों प्रोस्पेक्टिव को लेकर के चल रहा हूं, ताकि आपको चार बार एक चीज को नहीं पढ़ना पड़े। यू शुड हैव टू कंसंट्रेट ऑन ऑन यू वंस और ट्वाइस, यू कैन सी रीडिंग पार्ट ओवर देयर, है ना, दिस इज इंपॉर्टेंट पार्ट ओवर देयर। ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं जिसको मैं डिस्कस करूंगा। पहला क्या है, फेडरेशन, द फेडरेशन फॉर्मेशन वॉज कंडीशनल टू द फुलफिलमेंट ऑफ टू कंडीशन। ये फेडरेशन का जो फॉर्मेशन था उसके लिए कंडीशंस बनाया गया था सीट्स का। व्हाट वाज दैट, द स्टेट विदाउट अलॉटमेंट ऑफ 52 सीट्स इन द प्रपोज्ड काउंसिल द स्टेट शुड अग्री टू ज्वाइन द फेडरेशन। जब तक से 52 सीट्स उसे नहीं मिलेगा तब तक फेडरेशन नहीं ज्वाइन करेगा। दूसरी चीज क्या है, एग्रीगेट पॉपुलेशन ऑफ द स्टेट इन द अबव कैटेगरी शुड बी 50%, यानी पॉपुलेशन की जो भागीदारी है वो 50% हो ऑफ द टोटल पॉपुलेशन ऑफ इंडियन स्टेट्स। Then the proposed federation never came to be because condition was never fulfilled. लेकिन जो ये proposal दिया गया था, इस proposal के आधार पर कभी भी representation नहीं हुआ. That is the reason why it was never been implemented on this line. इसलिए इस condition पे जो proposal था federation का, वो किसी भी condition पे, किसी भी situation पे मान्य साबित नहीं हुआ. Another important thing, the central government was carried up 1946 as per the provision of the Government of India Act
1919. क्या देखते हैं, 1919 में जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आई थी जिसमें डायरकी की भी बात नजर आई थी, उस प्रोविजन को क्या चीज देखा गया, सेंट्रल गवर्नमेंट यहां तक के 1946 तक के यानी कैबिनेट मिशन प्लान के पहले तक इस चीजों को इनकॉर्पोरेट किया. अनदर थिंग, एक्ट प्रोवाइडेड फॉर डायरकी एट द सेंटर एंड व्हाट वी कैन से द प्रोविंशियल गवर्नमेंट वॉज ऑल्सो केम टू प्रोमिनेंस. डायरकी के साथ साथ क्या देखते हैं, प्रोविंशियल गवर्नमेंट की भी बातें नजर आती. ब्रिटिश गवर्नमेंट इन द पर्सन सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ऑफ इंडिया थ्रू गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया वायसराय ऑफ इंडिया वुड कंटिन्यू टू कंट्रोल इंडियाज फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन. क्या नजर आता है, ये सभी के सभी फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन को कंट्रोल करेंगे. डिफेंस, फॉरेन अफेयर्स और ब्रिटिश इंडिया, इसको कंट्रोल कौन कर रहा है, ये करने वाले खास करके सेंटर है या यूनियन गवर्नमेंट है. डिफेंस को वही कंट्रोल करेगा, फॉरेन अफेयर्स को वही करेगा. और क्या देखते हैं, स्टेट लेवल की बात होगी, ऑब्लिगेशन ऑफ फाइनेंशियल. और वन मोर थिंग यू शुड हैव टू नो अबाउट दैट इफ्तिखार, व्हाट इज इंपॉर्टेंट थिंग, द रोल ऑफ, आप जब आईएएस हो गए, द रियल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एन आईएएस ऑफिसर इज व्हाट, डू यू नो अबाउट दैट, व्हाट इज दैट द रियल टेक्निकल गेमर, जानते हो क्या, व्हाट एग्जैक्टली इज द रियल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एन आईएएस ऑफिसर और ए डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट इज व्हाट, ही इज द चीफ ऑफ द रेवेन्यू ऑफिसर. वो सबसे बड़ा अधिकारी जो होता है, जो सबसे बड़ा पावर होता है, वो क्या होता है, रेवेन्यू का, हाउ द रेवेन्यू इज गोइंग टू बी प्रोसेस्ड. एंड ही इज ऑल्सो ए वेरी बिग ऑफिसर ऑफ वॉट वी कैन से डिसबर्सिंग द पेमेंट पार्ट ऑफ द, यू कैन से डिस्ट्रिक्ट लेवल पार्ट ऑफ द. तो सबसे बड़ा पावर क्या है, फाइनेंशियल पावर है. अगर हम इसको एंशियंट पीरियड से, मेडिवल पीरियड से, मॉडर्न पीरियड से कोरिलेट करें, वॉट इज इंपॉर्टेंट पार्ट ओवर देयर, they were the mansabdar during the period of what we can say Mughal period, during the period of Sultanate period they were the iqtadar at that period, and after that jagirdar were there. On the basis of that the district magistrate have been appointed. Inka asli kaam, aur aane wale 10 saal mein they will be the business development manager. Aane wale days mein 10 saal mein aap har ek jo district magistrate hai wo wahan ka business development manager hoga. Always keep in mind this point of thing. So what is important thing? The financial obligation. Financial obligation का मतलब क्या है? वो कर की उगाही करके किसको देगा? केंद्र सरकार को देगा. And he will generate the fund and you can say that passing out to whom? The center. And the center will, you can say, function the, you can say, reserve subject part over there. That is important. Another important thing, army would make the key appointment. What is that? Army and would make a key appointment to the Reserve Bank of India. क्या देखी जाती है, आर्मी एंड वुड मेक ए की अपॉइंटमेंट टू द रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया. यानी आर्मी के साथ साथ रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की भी बात सामने नजर आती है. एक्सचेंज रेट की बात करेगा, रेलवे बोर्ड वॉज ऑल्सो द पार्ट ऑफ दैट एक्ट स्टिपुलेटेड. तो फाइनेंशियल बिल की बात होती है, एंड कुड बी प्लेस इन द सेंट्रल लेजिस्लेचर विदाउट द कंसेंट ऑफ द वॉट वी कैन से गवर्नर जनरल. मतलब क्या है, गवर्नर जनरल प्रोविंशियल लेवल पे काम कर रहा है, तो दे विल वर्क ऑन दिस वे इन ए डायरेक्ट वे. ए फेडरल लेवल एग्जीक्यूटिव, द गवर्नर जनरल वॉज द पाइवट ऑफ द इंटायर कॉन्स्टिट्यूशनल स्ट्रक्चर. क्या देखते हैं, एग्जीक्यूटिव गवर्नर जनरल जो है कि नहीं, वो पाइवट के रूप में काम करता है, किसके लिए, कॉन्स्टिट्यूशनल स्ट्रक्चर में. कारण क्या है कि उसका जो अधिकार है, जो ड्यूटी है, वॉट इज वी हैव गिवन दिस कॉन्सेप्ट इन मेडिवल. यस यस यस. तो व्हाट इज इंपॉर्टेंट थिंग, देखते क्या है कि गवर्नर जनरल का एक बहुत पावरफुल पाइवटल रोल है. कारण क्या है कि वो फिनांस से भी जुड़ा है, और किस चीज से जुड़ा है, वो एडमिनिस्ट्रेशन से भी जुड़ा है. सो दिस इज वे, दीज आर द टू फंक्शन, फिनेंशियल सिस्टम एंड एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम कुड रन द मैकेनिज्म ऑफ एनी काइंड ऑफ पॉलिटिको एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम. जो सबसे बड़ी विशेषता नजर आती है फाइनेंशियल सिस्टम की, जो सबसे बड़ी विशेषता नजर आती है गवर्नर जनरल की, वो फाइनेंशियल फंक्शनरी भी है, साथ ही साथ क्या देखते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शनरी का भी पार्ट एंड पार्सल है. दैट इज व्हाई ही इज सपोज टू बी द मोस्ट पावरफुल विंग एंड पावरफुल सेक्शन ऑफ द व्हाट वी कैन से ब्रिटिश इंडिया. नाउ द सब्जेक्ट्स वेयर डिवाइडेड इंटू ट्रांसफर्ड एंड रिजर्व सब्जेक्ट. जो इंपॉर्टेंट चीज क्या है, ट्रांसफर और रिजर्व सब्जेक्ट की बात कर दी जाती है. The reserve subject were subject to administered by the Governor General on the advice of Executive Council. Governor General कौन होता था? The Governor General of India, Viceroy.
What is that? An executive counselor is a viceroy. So the main power was, you can say, concentrated to the hand of what? Governor General. Another important thing, we are not responsible to the central legislature. Why? Transfer subject, we are administered by the Governor General on the advice of ministers, who were responsible to the federal legislature. Yani legislature level pe, ya keh sakte hain ki jo provincial level pe jo kaam tha, wo kya tha subject? Wo transfer subject tha, reserve nahi tha. Reserve mein defense hai, reserve mein kya hai? Energy hai. Reserve mein kya nazar aati hai? HRD jaisi cheeze nazar aati hai. This is the condition, this is the structure designed during the time of 1919 Government of India Act. Now, the Governor General could act in his individual judgment in discharging his special responsibility for the security and tranquility of India. India mein peace aur shanti bahal ke liye Governor General is pe kaam kar raha. At federal level, legislature is to provide for the bicameral legislature. Aur jo pehli cheez jaan jao, morning ke class mein discuss kar chuka hoon main, the term is what? Bicameralism. Bicameralism का मतलब क्या देखते हैं? यूनियन लेवल पे भी, स्टेट लेवल पे भी लेजिस्लेचर हैं, जो कंडीशंस क्या है, दो हाउस नजर आता है. वन इज लेजिस्लेटिव काउंसिल, अनदर इज वॉट? लेजिस्लेटिव असेंबली. क्या देखते हैं? लेजिस्लेटिव असेंबली भी होती है, लेजिस्लेटिव काउंसिल भी होती है. क्या देखते हैं? दिस इज बाइकैमरलिज्म या बाइकैमरल लेजिस्लेचर की बात करते हैं. अगर सवाल पूछा जाए इन पॉलिटिकल डायनामिक्स की, अगर मैं बात करूं, इन पॉलिटिकल डायनामिक्स दिस इज द कंट्रोल मैकेनिज्म ऑफ बैलेंस ऑफ पावर. अगर कहीं पे दो हाउसेज है तो एक हाउस अपना पूरा निर्णय या एक हाउस अपना डिसीजन नहीं ले सकता है, दोनों हाउस की सहमति जरूरी. दूसरा कंडीशन, वन हाउस लेजिस्लेटिव काउंसिल इज अ परमानेंट बॉडी, वाइल लेजिस्लेटिव असेंबली इज ए नॉन परमानेंट बॉडी. सो फॉर प्रॉपर फंक्शनिंग ऑफ द सिस्टम देयर शुड बी वन परमानेंट बॉडी इज रिक्वायर्ड. लाइक लोकसभा, राज्यसभा की बात करते हैं, ये क्या देखते हैं? परमानेंट बॉडी है. दूसरा कौन है? नॉन परमानेंट बॉडी है. कारण क्या है कि अगर नॉन परमानेंट बॉडी जो है कि नहीं, वो सीज हो जाता है या कहा जा सकता है कि कोलैप्स कर जाता है, तो परमानेंट बॉडी विल, यू कैन से गिव द गाइडलाइन फॉर द फंक्शनिंग ऑफ द एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम ओवर देयर. दैट इज इंपॉर्टेंट. देन द अपर हाउस काउंसिल स्टेट एंड लेजिस्लेटर वॉज मेड टू बी ए परमानेंट बॉडी विथ 1/3 ऑफ द नंबर्स रिटायरिंग एवरी ईयर. और ये परंपरा वहीं से ही चल पड़ी है जो अभी भी कंडीशंस है. एंड वॉज टू हैव ए टर्म ऑफ 5 years. और कंडीशंस क्या नजर आता है? 5 year का दिया गया था. वर्तमान समय में राज्यसभा की उम्र कितनी है रिटायरमेंट का? 6 year है. ऑलवेज कीप इन माइंड 6 year. द अपर हाउस एंड फेडरल लेजिस्लेटर द काउंसिल स्टेट टू 260 मेंबर्स और 160% की बात कही गई. ये पूरा के पूरा डेटा है. Condition is that 124 is kind of thing too. Nothing to be worried about it. That now the federal, provincial and the concurrent. देखते हैं federal, provincial, concurrent list है. जैसे अभी वर्तमान समय की जो list है वो क्या देखते हैं? Union list है, state list है, और क्या देखते हैं? Concurrent list है. है ना? क्या देखते हैं? Union list अलग है, state list अलग है, concurrent list अलग है. Union list का एक condition अलग हो जाता है, लेकिन state list जब बात आप करते हैं तो डीपीएसपी की भी बात होती है. ये पॉलिटिकल डायनामिक्स है. ओके, विधान परिषद और विधानसभा की बात करते हैं. दिस इज इंपॉर्टेंट थिंग. नाउ वी हैव टू कंसीडर द पॉइंट ओवर हियर. यहां पे जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज नजर आएगी क्या होगी? ऑडली एनफ, इलेक्शन टू काउंसिल ऑफ द स्टेट वॉज डायरेक्ट एंड दैट द फेडरल, यू कैन सी असेंबली, इनडायरेक्ट. फेडरल असेंबली का क्या था? इनडायरेक्ट था. जबकि क्या देखते हैं? काउंसिल स्टेट का डायरेक्ट है. The three lists for the purpose of legislation were to be, जो तीन लिस्ट जारी की गई थी उसको उस जमाने में क्या कहते थे? फेडरल सिस्टम, प्रोविंशियल लिस्ट एंड द कंक्रीट. द सिस्टम ऑफ द रिलीजन बेस्ड एंड क्लास बेस्ड इलेक्टोरेट वॉज फर्दर एक्सटेंडेड. क्या देखते हैं? जो रिप्रेजेंटेशन था, जो क्लास बेस्ड था, रिलीजन बेस्ड था, फर्दर उसको एक्सटेंड किया जाता है. एंड द फंडिंग ऑफ द ब्रिटिश रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड द फॉरन ऑब्लिगेशन, लोन पेमेंट एंड पेंशन, एटलीस्ट 80% ऑफ द फेडरल एक्सपेंडिचर. यानी जितने भी खर्च किसको होते थे? ब्रिटिश अधिकारियों के, क्योंकि सारा पेंशन भारत से ही जाता था, रिटायरमेंट की ग्रेच्युटी भी उन्हीं से जाती थी, सैलरी भी उन्हीं से ही जाती थी. तो ये सारे के सारे फंड का ट्रांसफर कहां से हो रहा है? फेडरल एक्सपेंडिचर. मतलब क्या है? यूनियन गवर्नमेंट वॉज रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट.
and would be not votable and be taken off, you can say, top before the claim and could be considered for as a social economic development program. क्या नजर आता है कि इस चीज पे वोट की बात, इस चीज में कहीं किसी का नियंत्रण जैसी चीजें नहीं होती. And claim could be considered what we can say economic development program. और ये जो program किस में considered करेंगे, this should be considered under the economic development program. मतलब क्या है कि आप दे रहे हैं, payment दे रहे हैं, salary दे रहे हैं, या फिर कह सकते हैं gratuity जो retirement benefit दे रहे हैं, वो सब के सब का purpose क्या है, उद्देश्य क्या है, economic development program हो रहा है. That is why nobody can intervene over there. Second thing, the viceroy under the supervision of the secretary of state for India was provided with overriding and certifying power that could theoretically have allowed him to rule autocratically. कहते autocratically का मतलब है कि वो उसका जो decision होगा final और binding होगा और कोई भी उसमें हस्तक्षेप की नीति नहीं अपनाएगा. He could restore cuts in grant, certify bill, reject the bill, legislature. और सारे इशू में जो उसकी कार्रवाई होगी, एकाधिकार होगा जो निर्भीकता से या कहा जा सकता है फियरलेसली वो काम को करेगा. ऑटोनॉमी वॉज सॉट टू बी प्रोवाइडेड बाय द एक्ट ऑफ रिप्लेसिंग डायर्की. और कह सकते हैं ऑटोनॉमी तभी कमजोर हो सकता है, कम हो सकता है या पावर कम होगा जब डायर्की सिस्टम को, ड्यूअल गवर्नमेंट डायर्की के सिस्टम को हटाया जाए और अदर पावर को इन्फोर्स किया जाए. द प्रोविंसेस वुड देयरफॉर हेंसफोर्थ डेराइव देयर लीगल अथॉरिटी. क्या देखते हैं, प्रोविंस को पहली बार लीगलिटी मिल जाती है, अथॉरिटी मिल जाती है डायरेक्टली फ्रॉम द ब्रिटिश क्राउन. और डायरेक्टली इसका कनेक्शन कहां पहुंच जाता है, ब्रिटिश क्राउन से. कारण यह नजर आता है कि भारत में जितने भी प्रोविंसेस थे उनके जो भी कहा जाए लेवल के मैकेनिज्म एडमिनिस्ट्रेशन हो, उसकी डायरेक्ट रिपोर्टिंग किसके साथ थी, क्राउन के साथ में. कारण ऐसा क्यों था कि पावर को सेंट्रलाइज कर रखा गया था. ऐसा नहीं कि बीच में पावर में इंटरवेंशन हो या किसी तरह का ऐसा पॉलिटिकल एक्टिविटी या कदाचार हो तो सिस्टम आउट ऑफ कंट्रोल नहीं हो, कंप्लीट गवर्नमेंट क्राउन की ही भूमिका हो. एंड द प्रोविंस हुज हेंडफोर्ड डेराइव्ड देयर लीगल अथॉरिटी डायरेक्टली टू द ब्रिटिश क्राउन एंड वी आर फ्रीड फ्रॉम द सुपरिटेंडेंस डायरेक्शन सेक्रेटरी स्टेट एंड गवर्नर. और उनको काम करने का पूरा अधिकार था निर्भीकता से, किसी भी चीज को सुपरवाइज कर सकते थे, लॉ एंड ऑर्डर को देख सकते थे. They were given independent financial power and could borrow money on their own security. Financial power दे दिया गया था, लेकिन उनसे जब money लिया जाता था, transfer की बात होती थी, तो उसकी security रखनी पड़ती थी कि whether the fund is going to transfer to another condition, whether it can be come back or not. The governor of the province was to exercise directly on behalf of crown. और क्या देखते हैं, जो सबसे बड़ी बात सामने नजर आती है कि जो फेडरल स्ट्रक्चर की जो बात कही जा रही है, क्या नजर आता है कि ये हाथ पूरी तरह से क्राउन के हाथ में, अधिकार किसके हाथ में, क्राउन के हाथ में. और प्रोविंस लेवल पे या कहा जा सकता है गवर्नर जनरल जो भी फंक्शन कर रहे हैं, इट इज सोली इन टू द कंसंट्रेटेड टू द हैंड ऑफ क्राउन. ये क्राउन के ही कंडीशंस में या हालत में अल्टीमेटली कहा यह जा सकता है कि इन द प्रेजेंट सिनेरियो the condition and situation prevailing in America, what is important point over there, if you talk about the federal structure of that country, you can find out that there are, America is a union of 50 states. It means the state having their own, what we can say, constitutional method and administrative mechanism. In India, what is that? A unitary system is there, integrity system is also there. What is that? India is a union of a state. India is not the union of 50 states, it is a union of a state. What is that? So central is one of the important satellite power over there. So in certain cases center is very very powerful part of that, and on the basis of that you can evaluate the act. Is act ka evaluation kiya ja sakta hai. What is that? Numerous safeguard and a special responsibility to the governor general worked as a breaks in the proper functioning of that. अब conditions क्या नजर आता है कि जो responsibility और safeguard की जो बात की गई है governor general की, क्या नजर आती है कि आपने बहुत सारी responsibility उसको दे दी गई, लेकिन जब वो function करता है और reporting करता है crown को, तो क्या देखते हैं कि it is a slow process of development. Any decision which has taken by the governor general, तो they should have to make sanction, they should have to make permission from the crown. It is what we can say,
it is a part of, you can say, retarding act over there. And Jawaharlal Nehru ne comment kiya hai, kya hai, we are provided with car, all brakes, no engine. Hum logon ko gaadi di gayi hai jisme khali brake hai aur usme engine bhi nahi hai. Iska matlab hai na hum aage chal sakte hai na piche hat sakte hai. This is said by what? Jawaharlal Nehru. We are provided with a car, all brakes and no engine. हम लोगों को कार दी गई है ना, लेकिन उसमें क्या नजर आता है कि उसमें ना उसमें ब्रेक ही है और इंजन नहीं है. इसका मतलब है कि ना आगे जा सकती ना पीछे जा सकती. इन प्रोविंसेस द गवर्नर जनरल स्टिल हैव एक्सटेंसिव पावर. द एक्ट इनफ्रेंचाइज 114% ऑफ द ब्रिटिश इंडियन पॉपुलेशन एंड अदरवाइज. मोर ओवर the extension of the system of the communal, what we electorate and representation of the various interests promoted separatist tendency which culminated in partition of India. Kya nazar aata hai? To shuru se hi British sarkar, what is important thing? Shuru se hi British sarkar is kutniti mein involved thi ki India ko kamzor kiya jaye, divide and rule. Aur divide and rule ki policy aisi effective rahi ki Bharat aur Pakistan ka kya hota hai? विभाजन हो जाता है. दैट इज इंपॉर्टेंट पार्ट ओवर देयर. एंड एज द राइट ऑफ अमेंडमेंट इन द कॉन्स्टिट्यूशन वॉज रिजर्व विद द ब्रिटिश पार्लियामेंट, दिस रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइडेड पॉसिबिलिटी ऑफ, यू कैन से नो पॉसिबिलिटी ऑफ इंटरनल ग्रोथ. और जो सबसे बड़ी बात नजर के आती है, कंक्लूजन निकलता है 1935 का क्या नजर आता है? नो पॉसिबिलिटी ऑफ अमेंडमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन. Amendment of constitution की possibility नहीं नजर आती है. The possibility of amendment of constitution is not there. Then what would be the result over there? If there is no possibility of, you can say constitution is over there, then it is quite obvious that the internal development can be blocked down. Internal development process will be completely stuck down. अगर संविधान में संशोधन नहीं होगा तो परिवर्तन नहीं होगा, विकास नहीं होगा, डेवलपमेंट नहीं होगा. अगर सवाल आपसे किया जाए कि भारत में इतने सारे संविधान संशोधन क्यों हुए, तो जवाब होगा ना बाबा कि डायनामिक्स है, चीजें परिवर्तन हो रही हैं, सोशल चेंज हो रहा है, पॉलिटिकल चेंज हो रहा है, इकोनॉमिक चेंज हो रहा है और कंडीशन में कल्चरल चेंज हो रहा है. जब डायनामिक बदल रहा है तो सिस्टम को भी अमेंड करना होगा, सिचुएशन को भी बदलना होगा. पॉपुलेशन ग्रो हो रहा है, इंस्टीट्यूशंस डेवलप कर रहे हैं, तो विदाउट द चेंज इन डायनामिक्स, विदाउट द इंडिपेंडेंस ऑफ, यू कैन से चेंज एन अमेंडमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन इज नॉट पॉसिबल, देन द डेवलपमेंट इज कंप्लीटली स्टक डाउन. डेवलपमेंट कंप्लीटली स्टक डाउन हो जाएगा. एंड द कॉन्स्टिट्यूशन वॉज फंक्शनिंग लाइक ए वेरी रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन पार्ट ऑफ दैट. सो इवोल्यूशन ऑफ द एक्ट न्यूमरस सेफ गार्ड एंड स्पेशल रिस्पॉन्सिबिलिटी टू द गवर्नर जनरल वर्ड as a brakes in the proper functioning of the act. अब क्या नजर आता है? एक्ट तो बना दिया गया है, लेकिन एक्ट बनाने के बाद अगर स्टेट गवर्नमेंट को कोई लॉ अमेंड करने का अधिकार नहीं है अंडर द पॉलिसी ऑफ डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी, तो स्टेट का विकास कैसे होगा? फॉर एग्जाम्पल, इफ समवन बिलोंग्स टू राजस्थान, इफ समवन बिलोंग्स टू महाराष्ट्र, so some community are in the reserve list in the Rajasthan and some community are not in the reserve list in, you can say, Maharashtra or other region. Both of them belong from the same community. So ye directive principle of state policy hai. Agar directive principle of state policy mein parivartan nahi layenge, change nahi layenge, karan kya hai? Har ek state ka population alag hai. Jaise sabse zyada seats kahan hai? Uttar Pradesh mein hai. Sabse kam seats kahan hai? Goa mein hai, Arunachal mein hai. So it depends upon the dynamics of the political administrative system. Without the dynamics of the political administrative system, without the change of, without the amendment of the constitution, nothing can be made possible. Aap apne se chota sa example le lo na. Aaj se 30 saal pehle tak kya tha? Voting age was what? It was 21 years. And during the time of Rajiv Gandhi, at the time of 90s, it was reduced to 18. So it has a dynamic change. Consciousness jitna badh rahi hai. That is important part. आदमी 25 साल तक क्या देखते हैं? आदमी की जो खास कर एज है, 21 साल तक वो अपने जॉब में सेटल हो जाता है. कंडीशन इज नाउ दिस काइंड ऑफ थिंग्स टू.
So the dynamism and change of the system is a mandatory factor over there. इस चीज को ध्यान रखेंगे आप लोग. तो 1935 के एक्ट में ये सारी चीजें थी, लेकिन अमेंडमेंट प्रोसेस वॉज नॉट द पार्ट ऑफ दैट, जिससे भारत का विकास भी हो सके. बाकी सारी चीजें थी जिसको हम लोगों ने अडॉप्ट किया लिया. नाउ ब्रिटिश मोटिव क्या था, इट मे बी द क्वेश्चन रिगार्डिंग द व्हाट वेयर द ब्रिटिश मोटिव. ब्रिटिश का मोटिव क्या, यानी ब्रिटिश सरकार का क्या उद्देश्य था. द एक्ट सेपरेशन कुड ओनली बी यू कैन से शॉर्ट टर्म टैक्टिक्स. किसी भी चीज को दबाना, हमेशा आप भी याद कर लो, किसी भी चीज को दबाना, इफ यू टॉक अबाउट दैट इतरा, बट इट इज प्रेजेंट 18. हाँ यस ठीक है, इट इज ओके. सो व्हाट इज इंपॉर्टेंट थिंग, सप्रेशन इज अ टेम्पररी रिलीफ, इज अ व्हाट वी कैन से, इट इज अ टेम्पररी टैक्टिस, इट इज नॉट यू कैन से लॉन्ग टर्म स्टैंडिंग. जैसे कहना का उद्देश्य क्या है कि अगर कोई प्रिपरेशन आप करते हो, किसी नोट से पढ़ते हो या किसी चीज से पढ़ते हो, तो इट इज ए शॉर्ट टर्म प्रोसेस. इन दिस शॉर्ट टर्म प्रोसेस नथिंग इज गोइंग टू बी गेन ओवर देयर. ऑलवेज ट्राई टू गो विथ अ यू कैन से प्रॉपर मेथड, डोंट अडॉप्ट द शॉर्टकट मेथड. सो व्हाट इज इंपॉर्टेंट थिंग, मोटिव बिहाइंड द एक्ट. इन लॉन्ग टर्म ब्रिटिश स्ट्रेटेजी वॉज टू वीकन द मूवमेंट एंड इंटीग्रेट द लार्ज सेगमेंट ऑफ द मूवमेंट इन टू कॉलोनियल कॉन्स्टिट्यूशनल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर. ब्रिटिश सरकार चाहती क्या थी, व्हाट वाज द ऑब्जेक्टिव ऑफ द ब्रिटिश गवर्नमेंट, दे वांटेड टू मेक रिलीफ, टेम्पररी रिलीफ ओवर देयर. और चाहती क्या थी, द कॉलोनियल रूल शुड कंटिन्यू, द कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस ऑफ द ब्रिटिश शुड कंटिन्यू, एंड द एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर विच इज डिजाइन बाय द ब्रिटिश, इट शुड कंटिन्यू इन इंडियन काउंटर पार्ट. क्लियर हुआ. वो क्या चाहते थे, वो चाहते ये थे कि टेम्पररी रिलीफ दे देते हैं हम लोग, और टेम्पररी रिलीफ देने के बाद क्या करेंगे, उनको डाइवर्ट कर देंगे. कंडीशंस क्या होगा, कॉलोनियलिज्म चलता रहेगा, कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म चलता रहेगा, और एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर भी भारत ब्रिटिश का चलेगा, जिसको फॉलो अप कौन करेंगे, हिंदुस्तानी करेंगे. दे वेयर ऑफ द ओपिनियन दैट द रिफॉर्म वुड बी रिवाइव पॉलिटिकल स्टैंडिंग एंड द कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट लिबरल मॉडरेट्स हु लॉस्ट पब्लिक सपोर्ट ड्यूरिंग द सिविल डिसऑर्डर. और उन्होंने फील क्या किया था, उन्होंने फील किया था कि जितने भी उदारवादी हैं, जितने भी मॉडरेट हैं, उनका सपोर्ट सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में कांग्रेस को नहीं मिला था. दे हैव द थिंकिंग, दे हैव द थॉट प्रोसेस ओवर हियर. अनदर थिंग, रिप्रेशन अर्लियर एंड रिफॉर्म नाउ वुड कन्विंस द लार्ज सेक्शन ऑफ द कांग्रेस मैन ऑफ इनएफेक्टिवनेस ऑफ यू कैन से दैट एक्स्ट्रा लीगल स्ट्रक्चर. और ये पता चल चुका था कि अगर कोई लीगल स्ट्रक्चर में काम किया जाए तो काम की सफलता मिल नहीं रही है. इनएक्टिवनेस है किसमें, जो लार्ज सेक्शन ऑफ द सोसाइटी अंडरस्टूड अबाउट दैट, कि इफ वी टॉक अबाउट द कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस, इट इज नॉट गोइंग टू रिजल्ट ओरिएंटेड पार्ट ओवर देयर. वंस कांग्रेसमैन टेस्टेड पावर, दे वुड बी रिलक्टेंट टू गो बैक टू द पॉलिटिकल सैक्रिफाइसेस. उनको ये फील हो रहा था कि कांग्रेस आदमी को, यानी कांग्रेस वाले लोगों को थोड़ा सत्ता दो, थोड़ा पावर दे दो, और थोड़ा सा उनके मन की शांति मिल जाएगी, तो क्या देखते हैं, पॉलिटिकल सैक्रिफाइस वो नहीं करेंगे. अगर लिवरेज दे दिया जाता है, एडवांटेज दे दिया जाता है, प्रिविलेज दे दिया जाता है किसको, कांग्रेसमैन को, तो वो दोबारा नेशनलिस्ट मूवमेंट में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे और अपनी जान की बलि सैक्रिफाइस नहीं चढ़ाएंगे. मोर ओवर, रिफॉर्म्स कैन बी यूज टू क्रिएट डिसेंशन थ्रू द कांग्रेस, राइट विंग टू द प्लेकेट थ्रू द कॉन्स्टिट्यूशनल कंसेशंस, एंड रेडिकल लेफ्टिस्ट टू बी क्रस्ट थ्रू द पुलिस मेजर. और क्या देखते हैं, द रेडिकलिस्ट हु यूज टू गो फॉर द फाइट, रेडिकलिस्ट हु मूव टूवर्ड्स द, यू कैन से रिजेक्टिंग द आइडिया बिफोर दैट, दे कैन बी क्रस्ट, दे कैन बी क्रस्ट विद द हेवी हैंड प्रोसेस ओवर देयर. सो द प्रोविंशियल ऑटोनॉमी वुड क्रिएट पावरफुल प्रोविंशियल लीडर्स हु वुड ग्रेजुअली बिकेम द ऑटोनोमस सेंटर ओवर देयर द पॉलिटिकल पावर, एंड द कांग्रेस वुड बी यू कैन से कन्विंस्ड ऑन दिस पार्ट ऑफ दैट. एंड दिस इज द रीजन वाई द जिन्ना 14 पॉइंट वॉज वॉट वी कैन से रिगार्डिंग वॉट इज अप्रोच वॉज द प्रिंस टू ज्वाइन द फेडरेशन बाई गिविंग प्रिंस फेवरेबल कंडीशन ओवर देयर, एंड ईच प्रिंस वुड सेलेक्ट टू द स्टेट रिप्रेजेंटेटिव ऑन फेडरल लेवल. और क्या जिन्ना 14 पॉइंट में जिस चीज की व्याख्या की गई थी, क्या थी, कि प्रोविंशियल लेवल पे जो प्रिंसली स्टेट है उनको भी अधिकार दे दिया जाए, उनको भी क्या देखा जा सकता है, उनको भी अधिकार दे दिया जाए कि उस चीज को आगे लेके चलें, उस कंडीशन को लेके आगे बढ़ाएं. ऑन द होल व्हाट वी सी दैट देयर वुड बी नो प्रेशर फॉर प्रिंसेस टू डेमोक्रेटाइज द एडमिनिस्ट्रेशन और अलाउ इलेक्शन फॉर द स्टेट रिप्रेजेंटेटिव ऑन फेडरल लेजिस्लेटर. और क्या देखा जाता है, जो प्रिंसली स्टेट थे,
जिसकी आप बात करते हैं, हैदराबाद की बात कर लेंगे, भोपाल की बात कर लेंगे, है ना। क्या देखते हैं इन सारे के सारे चीजों में प्रिंसली स्टेट को छोड़ दिया जाए, वो अलग से ही अपने अधिकार पर रिप्रेजेंट करेंगे, तो डेमोक्रेटिक सेटअप कहां फंक्शन करेगा, डेमोक्रेसी प्रिवेल कहां करेगी। और जो क्वाजी फेडरल या फेडरल स्ट्रक्चर का नेचर भी सामने निकल करके नहीं आएगा। द प्रिंस वुड एंजॉय हेवी फेडरल लेजिस्लेचर, है ना, दैट प्रेजेंट 40% ऑफ द अपर हाउसेज एंड 33% ऑफ द लोअर हाउसेज ओवर देयर। सो दिस वे व्हाट वी कैन से, दिस वे वी रीच टू द कंक्लूजन ओवर देयर। और ये निष्कर्ष ये निकल आता है कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट का जो प्रोसेस है 1935 का, और खास करके पूना पैक की बात की गई है, पूना पैक के साथ में अदर एक्टिविटीज की जो चर्चा की गई है, डायर्की की बात की गई है, कुल मिलाकर के रिजल्ट क्या निकल करके आता है, इट हेडेड टूवर्ड्स वॉट वी कैन से ए पॉजिटिव नोट ओवर देयर। और देखते क्या है कि एक पॉजिटिव नोट निकल करके आता है, किस चीज का, कॉमनल अवार्ड, पूना पैक्ट, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट। दिस क्रिएटेड यू कैन से द नेशनल मूवमेंट मोर एंड मोर प्लेसिड, मोर एंड मोर यूजफुल, मोर एंड मोर ऑर्गेनाइजिंग कैपेसिटी वॉज ऑल्सो देयर। सो दिस इज वन ऑफ द सिग्निफिकेंट थिंग यू शुड हैव टू कीप इन योर माइंड। एंड दिस इज द वे द कॉमनल अवार्ड, पूना पैक्ट एंड द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, दिस शुड बी द क्रिटिकलिटी ऑफ द टॉपिक ऑन विच देर आर ऑलवेज ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल। हमेशा जो आप देखोगे ये तीन तरफा युद्ध हुआ है, तीन तरफा डिफीट हुआ है। एक तरफ गांधी जी को देखते हैं, दूसरी तरफ बी आर अम्बेडकर को देखते हैं, तो कॉमनल इशू जैसी बात आती है। तीसरी तरफ क्या देखते हैं, इंटेलेक्चुअल की बात नजर आती है। एंड दीज ऑल द थिंग्स हैव बीन क्रिएटेड इन द अर्ली पार्ट, कल जो मैं डिस्कस करूंगा नेक्स्ट डे। द सिचुएशन इज वेरी मच कॉल्ड ऑन ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ वॉट वी कैन से वर्ल्ड वॉर का सिचुएशन देखेंगे हम लोग, सेकेंड वर्ल्ड वॉर एंड द नेशनल मूवमेंट, ऑन दैट इम्प्लीकेशन वी हैव टू स्टडी अबाउट इट। ओके, सो फाइन, मेक कॉमेंट ओवर देयर एंड टुमारो आई विल बी 11:30, है ना, माई एग्जैक्ट टाइम इज 11:30 लाइव ऑन यू कैन से कॉन्स्टिट्यूशनल टॉपिक एक लेके आता हूँ। एंड इन कमिंग डेज, आने वाले डेज में मैं ये दो सेशन भी करूंगा। एंड आई थॉट इट आउट टू स्टार्ट विद द वर्ल्ड हिस्ट्री, वर्ल्ड हिस्ट्री का सेक्शन सर्टेन डिफिकल्ट सेक्शन है, आई एम गोइंग टू डिस्कस ओवर देयर। ओके फाइन, एनीवन हु कीप्स एनी डाउट, हु हैज एनी डाउट, प्लीज लेट मी नो, आई एम अवेलेबल विथ यू राइट नाउ। जल्दी से बताओ, कहीं को किसी को डाउट, कोई चीज या कोई भी क्वेश्चन है। आपने पूछा था कि किताब कौन सी पढ़ें, बेस्ट बुक व्हाट आई स्टडीज अबाउट दैट, इट इज ट्राई टू स्टडी अबाउट डीडी बसु, दुर्गादास बसु, न्यू एडिशन, दैट इज क्वाइट गुड बुक। हाँ, यस, द लेक्चर आफ्टर कंप्लीटिंग द लेक्चर, यस, लेक्चर हैज बीन कंप्लीटेड। हाँ, वर्ल्ड हिस्ट्री मैं शुरू कर दूंगा वेरी वेरी क्विक, इन ए डे और टू आई विल मेक द अनाउंसमेंट। इस सेक्शन को खत्म कर दूं यार, वर्ल्ड हिस्ट्री इज वेरी टेक्निकल, उसको समझाने के साथ साथ आई एम गोइंग टू डिस्कस अबाउट व्हाट, इंटरनेशनल रिलेशंस की भी बात करूंगा। जब तक से वर्ल्ड वार फर्स्ट, वर्ल्ड वार टू, यूनिफिकेशन ऑफ इटली, जर्मनी, इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन नहीं समझोगे, यू कांट अंडरस्टैंड अबाउट द इंटरनेशनल वॉर। प्लीज पुट द ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस तो कन्वेंशनल होते हैं, आई कैन गिव यू दैट क्वेश्चन ओवर देयर, मैं करूंगा, नो इश्यू, एक अलग सीरीज चला दूंगा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के। So before that you should have to be very much known about the descriptive part over there. Objective question तो यहीं से सामने नजर आ गया ना, इसमें से चार क्वेश्चन आपके सामने, is it visible the picture of the lab, is visible on your mobile phone, ये दो visible है picture आपके mobile phone पे, है या नहीं है, जल्दी से बताओ, इसमें से चार questions आ जाएंगे, फोर क्वेश्चंस आर अवेलेबल विद दिस काइंड ऑफ थिंग, फोर क्वेश्चंस, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस मैं कर दूंगा प्रैक्टिस, नथिंग टू वरी अबाउट दैट। यस, इट विल बी। सो टेक्निकल गेमर, विल यू बी अपियर बाय 11:30 टुमारो मॉर्निंग? विल यू बी अपियर? Please go on. Please make comment over there. So good night. Take care for yourself. Thank you.